ये फ्रीजर लिखा है ऊपर में हाँ और नीचे फ्रिज लिखा है। हाँ ठीक है, जैसे फ्रीजर का लाइट इधर आगे कोल्डेस्ट तरफ करूंगा तो ये फ्रिज का आपका ये फ्रीजर ऊपर वाला जो है हाँ। उसका फास्ट कूलिंग रहेगा। अच्छा, कोल्डेस्ट अपना में नंबर दे देना भैया एक बार। ठीक है ना। है ना? हाँ, तो इधर फिर भी एक बार देख लें, ऊपर का कम कूलिंग करेगा, जैसे जैसे लाइट को कोल्डेस्ट तरफ आगे लाऊंगा ऊपर का ज़्यादा ठंडा करेगा। ठीक है, तो अभी के लिए मैं इसको नॉर्मल पे रख देता हूँ 3 पे। और ये फ्रिज है, जैसे जैसे कोल्डेस्ट तरफ जाऊंगा ज़्यादा ठंडा करेगा, ये वाला नहीं फ्रिज आपका, और जैसे लो करूँगा कोल्ड में तो लो कूलिंग करेगा। इसको भी नॉर्मल कर देता हूँ। और इसको फास्ट कूलिंग के लिए सुपर चिल दबा के रखेंगे 3 सेकेंड, तो ये सुपर चिल का लाइट जल जाएगा, मतलब फास्ट कूलिंग। वापस दबा के रखेंगे 3 सेकेंड, वापस हट जाएगा। ठीक है, इसमें 3 सेकेंड दबा के रखोगे तो ये आपका कन्वर्टेबल बन जाएगा। ये कन्वर्टेबल का लाइट जल रहा है, अब कन्वर्टेबल आएगा, जो भी ये टेम्परेचर रखो ऊपर भी वही रहेगा। अभी इसको वापस नॉर्मल कर दे रहा हूँ। कन्वर्टेबल में बर्फ नहीं जमेगा ना? सिंपल सा कहने का मतलब है, जितना लाइट को इधर रखोगे उतना फास्ट कूलिंग करेगा। ऊपर का इधर रखोगे तो ऊपर कूलिंग करेगा, नीचे का इधर रखोगे तो नीचे ज़्यादा कूलिंग करेगा। और जल्दी ठंडा करना उसके लिए सुपर चिल। ठीक है, अगर आप फ्रीजर को फ्रिज में कन्वर्ट करके रखेंगे तो फ्रीजर में बर्फ नहीं जमेगा।